यहीं पड़ा है, जल्दी से 1 सेकंड दो मुझे। बहुत भारी है वैसे, सही बताऊं तो ये इस पूरे ड्रामा के अराउंड, ओए फोकस में ले ले, पूरे ड्रामा के अराउंड आ गया था तो मेरे को दिखाने का टाइम ही नहीं मिला तुम लोगों को। ये लो भाई, बहुत भारी है यार यार। ये देखो, ये रहा डायमंड टू द प्ले बटन्स, डायमंड प्ले बटन्स। बहुत भारी है ये। आशीष ने ऐसे करके फोटो कैसे खिंचवाई थी इसके साथ, ऐसे करके खिंचवाई थी ना उसने यूं। बहुत भारी है यार ये, पता नहीं कैसे खिंचवा ली।